हेलो वीवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। खांसी, नज़ला, फेफड़ों के अमराज, इंजीर खाएं और महफूज हो जाएं। इंजीर खांसी, दमा और गले के दीगर अमराज के लिए बहुत लाजवाब मेवा है। हलक की सोजिश, सीने का बोझ और फेफड़ों की सूजन कम करने में मुफीद है और बलगम को पतला करके निकालने में मददगार साबित होती है। बुखार के लिए मुफीद है, जिगर और तिल्ली को साफ़ करती है। अगर बुखार की हालत में मरीज़ का मुंह बार बार खुश्क हो जाता हो तो इसका गूदा मुंह में रखने से ये तकलीफ़ रफ़ा हो जाती है। इंजीर खून के सुर्ख ज़र्रात में इजाफ़ा करती है और जहरीले मादे ख़त्म करके खून को साफ़ करती है। इंजीर को मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल किया जा सकता है। खाने के बाद 3 खुश्क इंजीर खाएं। रात को 5 या 7 इंजीर खुश्क इंजीर पानी में भिगो दें। सुबह नियार मुँह खा लें। इसके अलावा इंजीर का कहवा 3 अदद इंजीर 2 कप पानी में डालकर उबालें। पानी 1 कप रह जाए तो ठंडा करके पी लें और इंजीर भी खा लें। तो व्यूवर्स, देखा आपने कि इंजीर हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। तो आप इंजीर खाएं आज से ही और सेहत बनाएं। आज आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पर।